ऐसे लोग जो रियलिटी शो में चीटिंग करते हुए पकड़े गए। सबसे पहले ब्रिटिश के एक रियलिटी शो जो कि बिल्कुल कौन बनेगा करोड़पति की तरह है। इसमें एक आर्मी मेजर चार्ल्स इंग्राम आते हैं और सारे सवालों के जवाब देते हुए पूरे 10 करोड़ रुपीस जीत जाते हैं। लेकिन जब कैमरा की फुटेज देखी गई तो सबके होश उड़ गए। दरअसल जब भी क्वेश्चन पूछा जाता था तो चार्ल्स हर एक ऑप्शन को तेज तेज बोलकर पढ़ते थे और जो भी सही आंसर होता था उस पर पब्लिक में बैठी इनकी वाइफ गंदी तरह खास देती थी। इसके बाद इनसे 10 करोड़ वापस छीनकर जेल में डाल